मैं ये जो पीसी बनाई हमारे यहाँ पे ऑफलाइन का बिल्ड रहने वाला है, इसमें हमने जो कंपाउंड लगाए हैं वो दिखाऊंगा आपको। एमटी का 5600 प्रोसेसर, बहुत ही बजट फ्रेंडली प्रोसेसर आपके रहने वाला है। 6 कोर 12 थ्रेड के साथ में आता है और जनरेशन भी यहाँ पे आपको नया मिलता है, तो ये बहुत ही अच्छी चीज है। बाकी क्लाइंट ने यहाँ पे एक बहुत अच्छी चीज की यहाँ पे B450 बोर्ड लगाया, वो भी आपका फुल 8 वाला बोर्ड लगाया यहाँ पे, ठीक है। और ये आपका ओरस वाला बोर्ड है, इसमें आपको अच्छी सी 8GB देखने को मिल जाती है, साथ में VRAM भी इसका बहुत ही बेहतरीन आपको देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी इसमें ग्राफिक कार्ड पेड़ के यहाँ पे 3060 वाला, और इसके साथ में 550 वाट का SMPS हमने लगाया इसके अंदर में। 3060 12GB ग्राफिक कार्ड है, यहाँ पे रेंडरिंग भी करना क्लाइंट में, वो भी इजीली यहाँ पे कर सकते हैं इसके अंदर में, ठीक है। इसके अलावा 1 TB की आपकी NVMe लगाई यहाँ पे, WD की आपकी ग्रीन वाली, और इसको यहाँ पे CPU ठंडा करना है, यहाँ पे कूलर हम लगाया यहाँ पे। ये कूलर मास्टर का आपका हाइपर 212 आता है, ठीक है। बाकी जब उसका आपका इन्वेंटर वाला केस रहने वाला है, पूरे बिल के हम कॉस्ट की बात करें यहाँ पे 64,500 रुपये जिसमें हमने पूरा पीसी बना के दिया है।